हाँ तो यार दोस्तों, हम सभी ने यार फुटबॉल तो बहुत ज्यादा खेल ली आज और हमारी हालत खराब हो रही है फुटबॉल खेलते खेलते। तो दोस्तों फुटबॉल खेलते खेलते हमारे दिमाग के अंदर एक आइडिया आया, दिमाग की बत्ती जली और आज हमने सोचा यार क्यों ना इन फुटबॉल के साथ एक्सपेरिमेंट कर लिया जाए। तो दोस्तों आज के एक्सपेरिमेंट के बारे में आप लोग थोड़ा बहुत तो समझ ही चुके होंगे। आज हम क्या करने वाले हैं, हमारे पास है काफी सारी फुटबॉल और हमारे पास है किसान ट्रैक्टर। आज हम क्या करने वाले हैं, इन फुटबॉल को टायर की जगह लगाएंगे और उसके बाद ट्रैक्टर को चलाएंगे। किस प्रकार के यहाँ पे नजारे देखने को मिलेंगे, क्या ट्रैक्टर चलेगा, क्या ये फुटबॉल सर्वाइव करेगी या फिर नहीं, काफी सारे सवाल है इस वीडियो के अंदर। आप देखते जाए इस वीडियो को आखिर तक। वीडियो विशेषज्ञों की निगरानी में बनाया गया है। इस वीडियो में सुरक्षा का पूरा ध्यान रखा गया है। आप कृपया इसे घर पर दोहराने का प्रयास न करें। हाँ तो यार दोस्तों, हमने इन फुटबॉलों के अंदर हवा तो भर ली है और अब मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ हमारे सुल्तान ट्रैक्टर को। वो वेट कर रहा है इन फुटबॉलों का और जो पहिया है वो भी हमने खोल दिया आगे का। और अब हम क्या करेंगे, जो ये फुटबॉल है इनको वहां पे लगा देंगे और उसके बाद इस ट्रैक्टर को चलाएंगे। क्या होता है यार, हम भी काफी इंटरेस्टेड है, हमें बिल्कुल मालूम नहीं है यार क्या होने वाला है, क्या ये ट्रैक्टर चलेगा या फिर नहीं। मेरी टीम को भी इसका बिल्कुल भी अंदाजा नहीं है। आप लोगों को क्या लग रहा है, ये ट्रैक्टर चलेगा, ये फुटबॉल सर्वाइव करेगी या फिर नहीं? कमेंट बॉक्स में अपनी राय दें। तब तक मैं इन फुटबॉलों को यहाँ पे लगा लेता हूँ। यार दोस्तों, आप एक बार हमारे इस ट्रैक्टर की व्हील के ऊपर नजर डाल ले यार, किस प्रकार का यहाँ पे जो ये दृश्य है देखने को मिल रहा है यार। काफी शानदार यहाँ पे ये नजारा देखने को मिल रहा है यार। मेरे को तो ये काफी जबरदस्त नजारा देखने को मिल रहा है और उम्मीद है कि यार आप लोगों को भी आज ये पहली बार ऐसा नजारा देखने को मिल रहा होगा। तो दोस्तों हमने जो ये फुटबॉल है इसके ऊपर लगा ली है और अब देरी है तो सिर्फ और सिर्फ इस ट्रैक्टर को चलाने की। लेकिन इससे पहले दोस्तों हमारे इस वीडियो को लाइक कर देना, क्योंकि आपका एक लाइक हमारे लिए बहुत मायने रखता है। और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को शेयर कर देना। अब मैं इस ट्रैक्टर को चला लेता हूँ, तो देखते हैं क्या ये ट्रैक्टर चलता है या फिर नहीं। हाँ तो यार दोस्तों, इन फुटबॉलों के ऊपर हमारा जो ट्रैक्टर था वो काफी आसानी से चल गया और अंत के अंदर यार जो दोस्तों ये जो फुटबॉल थी इनकी टेपिंग निकल गई और बाद में हमने भी इस ट्रैक्टर को रोक दिया। तो दोस्तों अंत में इस वीडियो के अंदर ये निष्कर्ष निकलता है कि यार टायर होता है और फुटबॉल होती है। टायर चलने के लिए होता है और फुटबॉल खेलने के लिए होता है। तो दोस्तों वीडियो के अंदर कुछ भी अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना। हम मिलते हैं कल इसी प्रकार के एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।